नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल वाइट स्टूडियो में। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे रेलवे टिकट को किस तरह से कैंसिल करें। मैं आप लोग को इस वीडियो में सिखाया हूँ, तो आप लोग इस वीडियो के साथ बने रहें। मेरा नाम है गोपाल कुमार और आप लोग देख रहे हैं टेक्निकल वाइट स्टूडियो चैनल। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।